अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शब्बीर बर्मा टाउन का रहायशी हूँ। मुझे ये तकलीफ़ तकरीबन 3-1 महीने से थी और मैं मुख्तलिफ़ जगहों पर डॉक्टर साहब के पास, मुख्तलिफ़ डॉक्टरों के पास जा के मैं दवाइयाँ खा के तो मेरा मैदा भी बहुत डिस्टर्ब हुआ और मुझे आराम भी नहीं आया। मुझे एक मेरे दोस्त थे जावेद साहब, जो मेरे उधरी इलाके में थे, उन्होंने मुझे डॉक्टर आमिर साहब का बताया और मैं यहाँ पे आया। और यहाँ पे आने के बाद मैंने इन्होंने मेरा ट्रीट शुरू किया। 6 सेशन थे इन्होंने, पहले दिन 4 सेशन किए, दूसरे दिन 2। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अपने आप को फील कर रहा हूँ। तो मैं सब लोगों को यही कहूँगा कि बजाय दाएं बाएं नीम हकीम डॉक्टरों के पास जाने से बेहतर है कि आप मुस्तनिद डॉक्टर आमिर साहब के पास आएँ और अपना इलाज करवाएँ, जो बेहतरीन आपको गाइड भी करेंगे और बेहतरीन आपकी सेहत का ज़ामिन भी है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सेहत कामला अता फ़रमाए। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इनको फॉलो करें और यहाँ पे डॉक्टर आमिर साहब के पास आके पहली फुर्सत में अपने आप को चेक कराएं, बजाय ये कि अपने आप को ख़राब करें या कोई ज़्यादा मसला ख़राब हो जाए आपका। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सेहत कामला अता फ़रमाए। और मेरी दुआ है कि डॉक्टर आमिर साहब को अल्लाह ताला बहुत ज़िंदगी दे, सेहत दे, जो लोगों का इलाज कर रहे हैं और लोगों की बहुत ज़्यादा दुआएँ ले रहे हैं। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया।